हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग बात करने वाला है ये जीएमसी यूकॉन आई है मेरे पास। 2014 मॉडल है। इसमें हो रहा है मिस फायर बहुत ज़्यादा। तो अभी स्टार्ट करके बताता हूँ। देखिए, मैंने अपना स्कैनर लगा लिया है। स्कैन करके बताता हूँ। इंजन मिस फायर डिटेक्टेड। बहुत ज़्यादा मिसिंग हो रही है। गाड़ी वाले का कंप्लेन है कि उसने वो अपना स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद में ही ये मुश्किल आई है। और मुझे लगता है कि ये पहले से ही मुश्किल थी। देखिए, कितना मिसफायर हिस्ट्री देखिए कितनी। ये चालू हो गई अभी मिसिंग, जैसे मैंने एक्सीलेटर दिया। देखिए, अभी मिसिंग चालू हो गई है। और इसका 8 नंबर बंद हो गया है। ये थोड़ा और एक्सीलेटर दूंगा तो 7 और 6 दोनों बंद हो जाएगा। इंजेक्टर चेक करते हैं। इंजेक्टर नॉट रन। इंजेक्टर का प्रॉब्लम है ये। और इसको चेक करने का तरीका यही है कि इसे थोड़ा एक्सीलेटर दे और फिर चेक करें। तो देखिए, चेक इंजन लाइट फ्लैश होने लग गई है। ये 6 भी बंद हो गया।
ये नॉट रन आ रहा है इसका। 7 और 8 का तो मैंने यहीं पे पहले बता दिया। रन ए 6 7 और 8 का प्रॉब्लम है। तो मैंने गाड़ी वाले से मंगा लिया है ये 3 इंजेक्टर। तो मैंने गाड़ी वाले से 3 इंजेक्टर मंगा लिया है न्यू। देख सकते हैं। 3 इंजेक्टर आया है इसका तकरीबन 1000 रियाल। 290 रियाल का 1 पीस है। 10% टैक्स। चलो तो देखते हैं इंशाल्लाह में लगा के इंशाल्लाह गाड़ी ठीक हो जाएगी। तो यही है वो GMC यूकॉन। अब इसका ये हमें इनटेक, यहाँ पर अरबी में तो इसको तलाजा बोलते हैं। मैं धीरे धीरे करके इंडिया के नाम भूलता जा रहा हूँ, सॉरी टू से। इसका हमें इनटेक मैनिफोल्ड अभी खोलना पड़ेगा। ये पूरा इसके नीचे होता है इंजेक्टर। चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें इनटेक का ये होस होस पाइप निकाल लेना है। बहुत ही बड़ा दिया हुआ है ये। पहले ये रिंग खोलना है। 8 mm का सॉकेट भी लग जाएगा और हमें स्क्रू ड्राइवर भी लग जाएगा। और ये स्क्रू खोलना है। और ये इस पाइप से निकाल लेना है। और ये दोनों पाइप साइड में होती है, इसे भी निकाल लेना है। इसमें एक लॉक होता है ऐसे, देखिए ये ऐसे लगता है और इस पाइप में लगता है। तो मैं इसे दबा के यहाँ से बाहर निकाल लेना। सबसे पहले हमने बैटरी वायर का जो माइनस वाला वायर है उसे निकाल लेना है। इसके लिए हमें लगेगा 10 mm का सॉकेट। उसके बाद हम सारे सॉकेट्स निकालेंगे। ये एक सॉकेट है, डेनमो में एक सॉकेट है, सेंसर पे एक सॉकेट है, ये पाइप है।
नीचे वाले सेंसर का हम ये डायरेक्ट एनएमएम का स्क्रू खोल लेंगे। नट इसे निकलने में बहुत प्रॉब्लम करता है। बाइक के साथ ही निकाल गया है। बस ये सॉकेट निकाल के ऐसे रखते हैं। चलो मेरा कैमरा सेट नहीं हो रहा है, इसमें बढ़ रहा है वीडियो। फ्रेंड्स अब हमें ये 10 mm के सबके सब स्क्रू बोल्ट खोलनी है। देख सकते हैं ये साइड में 5 हो गए, ये साइड में 5 हो गए। सबसे पहले हमें ये कवर का बोल्ट खोलना है। 4 बोल्ट ये है, 1 2 पीछे 2 है, 3 4। तो मैंने सब बोल्ट्स खोल लिए 10 mm के। तो अब हमारा इंटेक हिलने लग गया। तो मुझे शायद ये खोलना ही पड़ेगा, मुझे लगा था कि नहीं खोलना पड़ेगा। देखते निकल जाए ऐसे तो अच्छा होगा। वो क्यों नहीं निकलता है, इसकी वजह से क्योंकि यहाँ पे ये जो क्लिप्स है ना, ये ऐसे क्लिप्स पीछे वायरिंग में ये लेफ्ट साइड में यहाँ पे लगे हुए। फ्रेंड्स हमारे निकल गए इंटेक। हमारे इंजेक्टर्स ये है 15 mm के बोल्ट और ये है 10 mm का बोल्ट। तो हमें दोनों रेल को साथ में खोल लेना है। इसे खोलने का तरीका बहुत ही हार्ड है। पहले तो हमें इसमें ऑयल डाल के रखना पड़ेगा, उसके बाद में बहुत टाइम के बाद खुलेगा। तो हो सकता है मैं कल वीडियो को कंटिन्यू करूँ। मैं ले लेने हवा की गन और इसके अंदर बहुत ज़्यादा धूल भरी हुई है, जैसे साफ कर लेना है। और ध्यान रखना कि पहले इंटेक होस को पहले बंद कर लेना, तो इसके अंदर अगर धूल चली गई तो बहुत मुश्किल होगी। तो ये एसी डेल्को है, इसे हम सब इंजेक्टर्स में मार लेंगे पहले, इससे क्या आसानी से निकल जाता है इससे। और वो एसी डेल को मारने के बाद में हमें थोड़ा थोड़ा ये है ब्रेक ऑयल एक एक ढक्कन बहुत हो जाता है। इसके अंदर जो तो रिंग होती है वो छोड़ने के लिए इसे हमें डालना पड़ता है एक एक ढक्कन। ये
पूरे 8 इंजेक्टर्स में आपने डाल लेना है इसको। उसके बाद हमें सॉकेट्स निकाल लेना है। उसके बाद में हमें 17 नंबर का फिक्स पैनल लेना है और ये तीनों नट को लूज कर लेना है। 1 2 ये 3। साथ में 10 नंबर का सुपर स्पीड। वायरिंग का जो मेन सॉकेट होता है बड़ा वाला वो भी पीछे से निकाल लेना है। और दो सेंसर का सॉकेट होता है, एक मुझसे निकला नहीं है अभी, ये मैं इसको निकालने के बाद में फिर निकालूंगा। एक ये सेंसर, एक ये सेंसर होता है इसका सॉकेट। दोस्तों इसका एक आता है टूल इंजेक्टर निकालने के लिए, वो भी सेम सेम ऐसे दिखता है, बट इसे थोड़ा पतला होता है और यहाँ से स्क्रू ड्राइवर टाइप में एक ही लगा होता है। मुझे उसकी ज़रूरत तो है नहीं, ये भी उसी तरीके से काम करता है। सबसे पहले हमें ये 13 mm के बोल्ट्स खोल लेना है। 13 mm के इस साइड के 4, इस साइड के 4 साथ में हम धीरे धीरे निकाल लेंगे। ऐसे मुझे ब्रेक ऑयल डाले हुए इसे 12 घंटे हो चुके हैं, इंशाल्लाह भी निकल जाएगा आराम से। चेक कर यहीं चले। अब एक ऊपर वाले साइड को यहाँ डालना है, प्लेन वाले साइड को यहाँ डालना। अब इन दोनों को नीचे की तरफ दबाते हुए ऊपर खींचना है। तो ज़्यादा मुश्किल में
तो फ्रेंड्स बहुत ही मुश्किल के बाद 1 घंटे के बाद ये निकला है। देखिए, ये जो रबर होते हैं यहाँ पे, इसमें मिट्टी जाकर बैठ जाती है, इसकी वजह से इतना जाम हो जाता है ये। तो हमें चेंज करना है 6 7 8। ये 6 है, ये राइट साइड में ये है 7, और ये इसके पीछे ये है 8। चलिए दूसरे वाले को भी निकालना ट्राई करते हैं, तो पता नहीं कितना टाइम लेता है। तो फ्रेंड्स हमारे इंजेक्टर निकल चुके हैं पूरे। देख सकते हैं इसका फायरिंग ऑर्डर कैसा होता है। ये राइट साइड से होता है 1 2 3 4 5 6 7 8। तो हमें ये तीनों चेंज करने, 6 7 और 8। तो मैं इसका निकाल देता हूँ। पहले हम इसके अंदर ये लॉक लगा हुआ है, देख सकते हैं आप, ये लॉक है। लॉक को बाहर निकालना है, उसके बाद में इंजेक्टर बाहर आ जाएगा। फ्रेंड्स ये हमारा ये लॉक निकल गया, ऊपर आ जाएगा। ये है हमारा इंजेक्टर। निकल चुके तीनों इंजेक्टर्स। ये है तीनों न्यू। देखते हैं डाल के, इंशाल्लाह सही हो जाएगी। तो इंजेक्टर को आपको वैसे फूट कर लेना है जैसे आप खोले थे। बहुत इजी प्रोसेस है, बस गाड़ी बड़ी है लेकिन सिस्टम सब कुछ इजी होता है इसके अंदर। तो ये हमारी हो गई गाड़ी स्टार्ट, सब कुछ एकदम प्रॉपर है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए मेरी वीडियो को, प्लीज़ सपोर्ट टू माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।